दो ऐसे साउंड इफेक्ट जो हर क्रिएटर अपनी वीडियो में यूज करते हैं। पहला तो है कैमरा क्लिक। ये साउंड इफेक्ट जब भी आप सिनेमैटिक शूट करते हो तो उसमें लाइटिंग जितने इफेक्ट होते हैं उसमें आप इसको यूज कर सकते हैं। जैसे कि आपको कैपकट में जाना है, वहां पर आप ट्रांजिशन इफेक्ट में जाइए, फिर इसमें ग्रेड 2 पे जाकर इसको सेट कर लीजिए। दूसरा है नेचुरल इफेक्ट। नेचुरल इफेक्ट जैसे कि आप वाइल्ड लाइफ सिनेमैटिक कोई वीडियो बना रहे हैं, जैसे कि इंडिविजुअल आप खुद की वीडियो बना रहे हैं फॉरेस्ट में, तो वहां पर आप अपने इस साउंड इफेक्ट को यूज कर सकते हैं, जैसे कि आप सुन पा रहे हैं। अगर आप फ्री में साउंड इफेक्ट चाहते हैं तो आप कमेंट में लिखिए साउंड इफेक्ट, वहां पर मैं आपको एक लिंक प्रोवाइड करा दूंगा जिस पैक में आपको पूरे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे और कैपकट का भी लिंक प्रोवाइड करा दूंगा।